साउंड इफेक्ट। अगर ये ना हो वीडियो में तो वीडियो कितनी बोरिंग हो सकती है आप सोच भी नहीं सकते। साउंड इफेक्ट हर एक मूवी, हर एक डॉक्यूमेंट्री, इवन हर एक वीडियो की सोल होता है। चाहे वो आपकी फेवरेट मूवी हो या फिर नीतीश राजपूत की डॉक्यूमेंट्री वीडियो, दोनों ही साउंड इफेक्ट के बिना अधूरी है। एग्जाम्पल के लिए आप ये दोनों वीडियो देखो। साउंड इफेक्ट ऑडियंस के माइंड के साथ खेलने में मदद करते हैं। अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको 150 प्लस साउंड इफेक्ट देने वाला हूं, जिसका यूज़ करके आप अपनी वीडियो को एक बेहतरीन लुक दे सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आप कुछ साउंड इफेक्ट सुन सकते हो। वैसे तो ये सारे 150 प्लस साउंड इफेक्ट आपको पेड मिलेंगे, बट आपने मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हो तो ये सारे 150 प्लस साउंड इफेक्ट आपको फ्री में मिल जाएंगे। अब आपको साउंड इफेक्ट तो फ्री में मिल ही जाएंगे। अगर आपको मोशन, बैकग्राउंड एंड एडिटिंग से रिलेटेड कुछ भी, एनीथिंग कुछ भी चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ साउंड इफेक्ट आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। सिंपली आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाना है। आपको वहाँ एक साउंड इफेक्ट के नाम से एक फ़ाइल मिलेगी। सिंपली आपको उस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। ओके बाय, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।